हाय फ्रेंड्स, माई सेल्फ दीपक, प्रोवाइडर ऑफ शिवम आईटी सर्विस। मेरा नाम निक नेम दीपक राज है। फ्रेंड्स, आज अभी एक ये असेंबल करेंगे न्यू मशीन जो कि कोर i5 13 जनरेशन 13400 एफ प्रोसेसर है। और आप देख सकते हैं एक बोला जाए तो बजट पीसी है, 180 के करीबन है। ये इसका प्राइस टोटल ये बिल्डअप का, इसमें अपने जैसे कि एक एक करके प्रोडक्ट को मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। गीगाबाइट का मदरबोर्ड है एंड गीगाबाइट का ग्राफिक कार्ड। सो इसका मेन यूनिट हो गया। एंड ये प्रोसेसर तो इंटेल का ही लगेगा, अदर एएमडी, तो ये इंटेल चूज कर रखा है कस्टमर ने। और इसमें जो स्टोरेज यूज कर रहे हैं अभी 1 TB का 980 प्रो सैमसंग का। और इसमें आप देख रहे हो अभी ये हम XPG का 6000 लेंसर सीरीज का 6000 मेगाहर्ट्ज का ये रैम यूज कर रहे हैं 16x2, लाइक मतलब हो गया 32 GB, राइट। एंड पावर सप्लाई जो इसमें यूज कर रहे हैं, पावर सप्लाई भी थोड़ा सा कस्टमर का हैवी रिक्वायरमेंट है। बाद में बोल रहे हैं कि ग्राफिक कार्ड और भी हम चेंज करेंगे, ये हम दूसरे मशीन में जाएगा बोलकर। तो ये अभी आप देख सकते हैं 1050 वाट का कूलर मास्टर का जो न्यू वर्जन 2 SMPS आया हुआ है वो है। और इसमें लिक्विड कूलर हम यूज कर रहे हैं कूलर मास्टर का ही ML360 एलिजन, जो नीचे आपको दिखा दे रहे हैं, ठीक है। एंड इसके साथ अभी हम यूज करेंगे इसमें जो मॉनिटर, वो सैमसंग ओडिसी Z4 का ये 402 मॉनिटर है 27 इंचेस का, जो कि IPS है और 240 हर्ट्ज इसका रिफ्रेश रेट है। तो सैमसंग का वेयर अर्थराइज पार्टनर ऑफ नॉर्थ बंगाल, और मेरे से होलसेल और रिटेल दोनों ही आप ले सकते हो सैमसंग का कोई भी मॉनिटर। एंड अगर डीलर है तो आपको होलसेल प्राइस मिल जाएगा, और कस्टमर है तो टिल दिवाली आपको होलसेल प्राइस मिल जाएगा। आफ्टर दिवाली थोड़ा प्राइस आपको बेनिफिट मिल जाएगा मेरे पास। बाकी इसके इसमें अभी फिलहाल कुछ एसेसरीज फाइनल नहीं है, बट अगर इस मशीन के और भी इनहेंस लुक करना है, लुक को और इनहेंस करना है, तो आप इसमें आप ये ग्राफिक कार्ड का ARGB किट लगा सकते हो, जो पावर सप्लाई। एंड ये हो गया 24 पिन का जो SMPS से पावर लगता है मदरबोर्ड पे, उसको इनहेंस करने के लिए ये हमारे पास ये एसेसरीज भी अवेलेबल है। एंड